ये पॉकेट में कुछ नए आर्टिकल आए थे। इसमें ये नॉर्मल साइज़ में था ये वाला, लेकिन अच्छा है ये। इसमें इसके अलावा ये जंबो साइज़ में है, ये 12 इंच इसकी लेंथ है टोटल। ये काफ़ी हाई क्वालिटी का बना हुआ, अच्छा वेट है इसका। इसको इसके अलावा इसमें ये जंबो साइज़ में यूनिकॉर्न भी है, इसकी 12 इंच इसकी लेंथ है। साउंड भी अच्छा है इनका। एक इसमें ये मंगस है, ये भी 9 इंचज़ इसकी हाइट है। उसके अलावा एक ये आइसक्रीम में है, अच्छी क्वालिटी के हैं, इसके साउंड भी अच्छे हैं इनके। स्क्वायर है ये वाला है, ये जंबो साइज़ में है, ये नॉर्मल साइज़ में है। इसमें ये बो वाला करैक्टर है इसमें। इसके अलावा ये वाला रोबोट वाला करैक्टर है। ये इसमें बटरफ्लाई भी बड़ी अच्छी क्वालिटी का। ये वाला रोबोट वाला भी अच्छा करैक्टर है, अच्छा साउंड है। ये वाला है। इसके अलावा ये मंगस में स्मॉल है, और ये वाला इसमें बड़ा साइज़ आप देख सकते हैं। ये वाला 5 इंच या 6 इंच हाइट है, ये 9 इंच हाइट है। क्वालिटी वाइज अच्छा है इसका। देखें अच्छा सिलिकॉन में बना हुआ, साउंड भी ठीक है इसका। इसमें ये स्ट्रॉबेरी है, इसमें यूनिकॉर्न में भी स्मॉल है। ये वाला आपने देखा यूनिकॉर्न में ये जंबो साइज़ है, ये नॉर्मल साइज़ है, 7 इंचज़ वाला होगा ये, लेकिन है अच्छी क्वालिटी का। ये रिपीट आया है, पहले ख़त्म हो गया था। ये सर्कल में, स्टार में, ये सनफ्लावर, ये डायनासोर, और ये वाला स्मॉल साइज़ में है। ये देख, ये भी अच्छा बना हुआ। ये न्यू कलेक्शन है, आप देख लें। आपको कुछ चाहिए तो आप इसमें ऑर्डर कर सकते हैं। क्वालिटी की आपको गारंटी होगी, हाई क्वालिटी है।